नमस्कार फ्रेंड्स। आज हमारा प्रज्ञा फिलोसफी को मुझे आसी आउ एक नुआ वीडियो। तो आज फ्रेंड्स मनटा भारी दुख दुख लगुच कौन पाई जापारनी। वर्षा तो हो तो पागटा पूरा कोहला ही वर्षा होंगे काली मीर दास देहांत कथा शुणला पर मन भीतर बहुत माने दुख आसूची। ये सब देखला पर लगुच जीवन मात्रे कि मरण निश्चित, जीवन और मृत्यु निहाती सत्य। तेणु जी समय आम बंचीचे खुशी रे काटिया उचित, जितेबले जोटा पाऊचे सेटा को उपभोग करिया उचित। ये सब विभिन्न प्रकार चिंताधारा मुंडर पशुची। तो एबे भी जमती कोरोना महामारी सहित ओमिक्रॉन महामारी आसिलानी मनटा सब बेले तो दुर्बल हो जाउची। केतेबेले जे कौन हम को परिस्थिति आसिक आम सामना करने को पड़ो, ये सब भाविला बेलू मन पूरा अस्तव्यस्त हो जाउची। तथापि से दुख भितर भी आम सुख को खोजा हूँ आमर कर्तव्य। कहीं आम तो बंचीचे माने निश्चय किसी कर्तव्य कर चलवा, आ बंचीचे माने जीवन को भी उपभोग करवा। तेणु आम एमती दुख को सुख बोली मन करके चलवा ही हूँ आमर जीवन। आसतु देखा पदारे केमती वर्षार पूरा धारा लगी। देखो फ्रेंड्स वर्षा पूरा लगातार चली, राति सारा भी वर्षा होती सारा वर्षा। पापाली पापाली ए पापाली कुआड़े गलु ए वर्षा रे? हाँ कुकुड़ा को भितर को पुराऊँगी कोड़ी भितर पसई दी वर्षार ओदा हेल्ले ज्वर हो सब वर्षार मजा कर पशिक फ्रेंड्स। देख चावल खुद खुद सब पकई खाई आज समस्त रेनी डे कहीं आज पदा को जाऊना क्यों चूँ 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 चले आमदा छत्ता धरिकी कुकुड़ा हाय सबू पनीपरिया को आम यहपरी नुआ नुआ रेसिपी बन खाईपर तार मजा नहीं पार। देखो फ्रेंड्स कितने सुंदर है पूरा माछ तरकारी माछ भाया स्मेल रेडी आमर एमती सब बेले खुशी रहा चेष्टा करिया। जिते दुख आसू जहाँ आसू सब बेले मन खुशी करने को चेष्टा करिया, कारण प्रत्येक मुहूर्त हूँ आम मूल्यवान। आम आज अच्छे आउ 2 मिनिट पर भी न थी पारे। तेणु सब बेले जो परिस्थिति आसू मन खुशी करने को सब बेले चेष्टा कर। फ्रेंड्स आज पूरा शीत लगी, वर्षा बाहर हो शीत पाग। पापाली भी पदा खेलिया जाइनी। देखु आसिक शो कमल भितर फसी मजा लगे शीत को कुटुल कुटुल भितर पशिकी। आज खेलिया जीवानी पापाली ठंडा पड़ी बाहर भी झुपुर झुपुर वर्षा अच्छी से लगी पूरा कमल तले पशि उषुम खाची। फ्रेंड्स आम भी संध्या बेले बसीचु। तो संध्या समय संध्या दे सारिक आसे आम पाठ पढ़ुची, तेणु ता पाखे मत बस पड़ो बहुत समय। आम तार चल लैपटॉप रे
पाठ पढ़ा तार ए लैपटॉप रे होची क्लास करची ता सहित से और जहाँ जहाँ भी तार आवश्यक जिनस सब लैपटॉप रे यूज करची। तिकंदे देन मजरे मजरे डिगिन डांस पे होची पाठ पढ़ा भितर। खुशी आओ ना फ्रेंड्स बेसी समय से बस पाठ पढ़ी पारनी तो इमती अध घंटे पढ़दब पुणी एमती ता भितर ब्रेकिंग पुणी जो बाहर बुली आसो भारी फ्रिकल माइंड केबे भी कंटिन्यूअसली घंटाटे पाठ पढ़ी पारनी तो से खाली एपटे टिके सेपटे टिके इमती होथुव ता भितर से पाठ पढ़ुथुव अध घंटे जदि बसी पड़ा कंटिन्यूअस ताहले पुणी ता मुंड पागल हो गड़ी पड़ो टे बुली आसो घेराटे मारदेव कौटी जा टर्म साइड टे गेला पड़ो ये तार सब आटीच्यूड देखो पुणी गड़ी पड़ा एपटे शोब उठब टू बस लैपटॉप कम सरला टे कौन मैथ अच्छी करते चल मझे मझे ब्रेकिंग टा ना एटा कौन मुंड ना ढोल केवल दुष्ट आज वर्षा पदा को जापारे तेणु तम मन प्रवेश तो सब खेले 4टा पूरा 5:30 आज जमा भी जापारे थर थर चेष्टा करते थर चेष्टा कौ थर भी जापारे यू पदा को बाहर बेलू को वर्षा एडे झिप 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 पकईदे गली थरे पकेला तो वर्षा खातिर अध घंटा आगे जापारे तार पुणी आउ थे गली 2 मिनट साइकिल चल पुणी पकेला आ टोटाल जापारे तापर जमी बाजीगला 5टा वर्षा छाड़ा जे मेघुआ जे शीत शीत लगे आसिक कमल भितर पशिगली तापर 5:30 अध घंटे कमल भितर पशिगली तापर 5:30 उठिली माने बाहर को बाहरली तापर खाइली टिके तापर 6टारू आसिली आ बसिली आ 6टारू पढ़ी 8:30 कि 9टा जाए बेसी पढ़ले मन रही खेलियाटा तो सब दरकार तो पुणी बिले भाग्य को सिक्का छिंडिला बेले तो छुट्टी यही चली 2 वर्ष 3 वर्ष लगिला एक कोरोना छुट्टी तापर मुझे मना कर खेल जानी से उल्टा मत कौच कौन ना तू तो मत से भाया परिवेश रखीचु मुझे खेली जीविनी ये तो सब पिला खेलुँच मुझे कौन करी ये मत संगे जुक्ति मत नहीं जा तू ढेंकानाल ये देखू मु बाहर को बाहर फ्रेंड्स मुझे बसुची से पढ़ ना पढ़नी तेणु रही आपण मानक जदि मो वीडियो भल लगे ताले आपण मैंने लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करने को केबे भी भूलिबेनी प्लीज रहुची नमस्कार टाटा नमस्कार नमस्कार गोटे दिए दे गोटे तो हवनी